युवराज सिंह यूं तो पिच पर धुआंधार बैटिंग के लिए जाने जाते हैं, मगर मैदान से बाहर इनसे बढ़िया टांग खिंचाई करने वाला कोई और क्रिकेटर शायद ही पूरी दुनिया में हो। एक ऐसा ही मामला तब हुआ जब सनराइजर हैदराबाद के कोच वीवीएस लक्ष्मण टीम के साथ लौट रहे थे। इस बीच वो फ्लाइट में कुछ पल के लिए सो गए। बस इतने में ही युवराज सिंह को मौका मिल गया। युवराज सिंह ने तुरंत लक्ष्मण की फ्लाइट में सोते हुए फोटो क्लिक कर ली और उसे इंस्टाग्राम पर भी शेयर कर दी। इस तस्वीर में श्रीलंका के महान गेंदबाज मुथ्थु मुरलीधरन भी नजर आ रहे हैं। युवराज सिंह ने इस फोटो पर लिखा, मैं और मुरली सर खर्राटों को एंजॉय करते हुए। इस तस्वीर को 155,000 लाइक्स मिल चुके हैं, जबकि 303 लोग इसमें कमेंट कर चुके हैं। स्पोर्ट्स आर की रिपोर्ट।